और पूरा ले चले जाओ। आप करो, बोलो उसको पूरा संस्कृति पास करके जाएंगे मम्मी है। बल्कि ये वाला सही था, इसमें ये देखो ये प्रोटेक्शन वाली बात लगी हुई है। हाँ जी, कुछ हुआ मम्मी? नहीं खुली ये वो लाएंगे ना। पाखंडी को क्या कहते हैं अंग्रेजी में? क्या कहते हैं बताओ? पता क्या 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 लिखा था। यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत। वैसे पापा की ना ड्यूटी बन चुकी है, रोज सुबह सुबह उठ के छोटे भालू को लेके अपनी संस्कृति के बारे में बताते रहते हैं। खैर इसके साथ करते हैं भाई आज की व्लॉग की शुरुआत। सो व्हाट्स अप गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। एंड आज रात को भी ना शायद काफ़ी ज़्यादा ठंडी होगी, तो देखो थोड़ी थोड़ी बर्फ़ जमी हुई है वहाँ पर। फिलहाल आज कौन सा दिन है, क्या डेट है, कुछ नहीं पता भाई, कुछ पता लग ही नहीं पा रहा है आजकल ना, क्योंकि एक तो मैं पेरेंटल लीव पे भी हूँ एंड देन रोज़ सुबह हमारा एक सही रूटीन रहता है कि आराम से उठो, मूवी शूवी देखो, देन डॉक्टर की अपॉइंटमेंट भी रहती है। तो इस चक्कर में ना हमें पता ही नहीं चल पाता भाई कि कौन सा दिन चल रहा है और क्या डेट है। तो मस्त जीवन कट रहा है भाई। तो कल भाई गए थे हम क्लिनिक, तो कल ना तान्या का भी चेकअप होना था एंड देन अंश का भी चेकअप होना था। तो तान्या के तो स्टिचेस की कंडीशंस देखी उन्होंने, वो सही आई एंड देन ब्लड प्रेशर भी चेक किया गया, वो भी सही आया। देन अंश का भी ना जॉन्डिस चेक किया, जॉन्डिस। This you are checking for jaundice? This is for jaundice, and 7.4 is a really good number too. Oh, okay. So we want it low, and that's pretty good. जॉन्डिस चेक किया, जॉन्डिस उसका एकदम ही अब भाई नीचे आ चुका है, मतलब बहुत ही मिनिमल जॉन्डिस उसका रह रहा है, जो कि अब आने वाले और दिनों में ना वो एकदम खत्म हो जाएगा। तो वो एक अच्छी बात रही। देन उसका वेट भी चेक किया गया और वेट भी ना उसका बढ़ने लग गया धीरे धीरे। He's so content, he's not even moving. He's full. Are you full? Is that what happened? Your parents fed you before coming here? Little field trip out the house? देन वो थोड़ा बहुत रिड्यूस होता है एक दो दिन एंड देन फिर ना धीरे धीरे वेट बढ़ना स्टार्ट हो जाता है। तो अब वो बढ़ना स्टार्ट हो चुका है धीरे धीरे, तो वो एक अच्छी बात रही। एंड देन ना यहाँ पे हियरिंग टेस्ट भी करते हैं, मतलब ना बच्चे के दोनों कान चेक करते हैं कि वो प्रॉपर्ली वर्क कर रहे हैं या नहीं कर रहे। बाय द वे धूप एकदम मेरी आंखों में पड़ रही है, तो मेरी आंखें एकदम आपको ऐसे बंद बंद लग रही होंगी। तो बट मज़ा आ रहा है बैठ के मुझे अभी यहाँ पे धूप में ना, इसलिए मैं बैठा हुआ हूँ। तो हियरिंग टेस्ट करते हैं, दोनों कान ना चेक करते हैं बच्चे के, वो ढंग से काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो उसके लिए ना एक मशीन होती है एंड देन उसमें एक ईयरफोन होता है जो कि वो कान में लगा के कुछ तो वो टेस्ट करते हैं। तो वो भी परफेक्टली सही आया, मतलब दोनों काम सही से काम कर रहे हैं। तो बस देन उसके बाद उन्होंने फिर और भी 2-3 अपॉइंटमेंट्स हमें बुक करने के लिए बोला है, जो कि हमने कर दी हैं। फिलहाल आज भी हमें 1-2 काम निपटाने, मतलब बाहर के तो नहीं बट हाँ घर के अंदर के ही काम निपटाने, तो वो आज निपटाए जाएंगे। तो बस अभी तो जाके मैं नहाता हूँ, क्योंकि शायद मैं ही रह गया हूँ जो नहाया नहीं है। मम्मी भी शायद नहा ली है। हाँ जी नहा ली, पापा भी नहा लिए हैं। पापा तो अपने उसको पूरा संस्कृति पास करके जाएंगे मम्मी है। हाँ चलो नहाते हैं भाई, फिर मिलते हैं आपसे थोड़ी देर में। क्या मंगाया था? पैकेज आ गया अमेज़न का। लो जी दोस्तों, हमारे छुटकू का ऑयल आ चुका है, बेबी ऑयल। अब मसाज की जाएगी भाई इसके मस्त रज के। अर्थ मम्मा का है ये ऑयल। एक और भी आता है इससे महंगा वाला भी, पर वो बहुत ही महंगा है। अच्छा वो बहुत ही महंगा था। इसमें ऐसा क्या है? मतलब इतना सा ही, ये जितने का इसकी डबल अमाउंट का आता है वो। तो इसमें ऐसा क्या है? अब पता नहीं है वो क्या है क्या नहीं है। मैंने तो इसकी रेटिंग्स देखे थे, जैसे टॉप 10 के रेटिंग्स होते हैं, तो उसमें ओवरऑल कॉस्ट फ्रेंडली और इफेक्टिव था ये वाला, तो मैंने फिर ये वाला मंगवा लिया। और भी वैसे होते हैं, जैसे बर्ड बीज का है, मुस्टेला ऐसे कुछ है, या ऑनेस्ट, मतलब बहुत सारे हैं, बट उसमें सब में ये वाला सही दिखा रहा था, तो मैंने फिर ये वाला मंगा लिया। और ट्रायल के लिए छोटा वाला ही मंगवाया है हमने, देखते हैं कैसा रहता है। सही लगा तो फिर हम और मंगा लेंगे। ऐसा लगता है कि जैसे नशा वशा हो गया उसको, मस्त पड़ा रहता है। देखो ओए ओए। बोल रहे हो, और धूप इतने सही टाइम पे आई है ना, जब इसका जॉन्डिस जो है वो बढ़ रहा था। तो धूप में सुलाने से ऐसा होता है ना कि जॉन्डिस कम हो जाता है लेवल, तो वो बिल्कुल सही टाइम पर आई है और इसका जॉन्डिस का लेवल अपने आप डाउन चला गया।
और फिलहाल दोस्तों यहाँ पे भाई लंच की तैयारी होनी स्टार्ट हो चुकी है। तो लंच में बनाया जा रहा है अभी आज सोयाबीन की सब्जी जो कि कुकर में बन रही है। एंड मम्मी पापा यहाँ पे आके बैठ चुके हैं। तो पापा की आज की दिन की पहली मूवी भाई लग चुकी है, जो कि है क्या, कौन सी मूवी देख रहे हो पापा? इंदिरा गांधी इमरजेंसी। और संतरा खाया जा रहा है भाई। कैसा है वाला संतरा? खट्टा है। खट्टा है? मम्मी नहीं खा पाएगी। मम्मी नहीं खा पाएगी। ओह, मीठे थे। छोटे वाले मीठे थे तो छोटे वाले ले आएंगे दोबारा से, वो मैंडेरिन्स बोलते हैं उनको। तो जी ये है नया वाला बेसिनेट। एंड अभी इसको देख के तो ऐसे ही लग रहा है कि ये ऑलमोस्ट ना सेम ही साइज़ का है जो ये पुराना वाला बेसिनेट था। एंड इसके लिए ना हमने कुछ वाटरप्रूफ शीट्स भी मंगा रखी थी, तो वो भी अब रीयूज़ हो जाएंगी इसके लिए। नहीं तो हम यही सोच रहे थे कि अगर इसको यूज़ ही नहीं कर सकते तो उसको रिटर्न कराएंगे फिर, बट अब इसको देख के लग रहा है कि शायद हम उन्हें भी यूज़ कर ले। हाँ जी, हाँ करते हैं इसका भी सेटअप। सेम ही सिस्टम है, इसमें भी वही सेम टाइप के स्क्रूज दिए हुए हैं और इसमें भी व्हील्स हैं, तो इसको भी आप इजीली मैन्यूवर कर सकते हो इधर से उधर। A few minutes later. तो ये रहा भाई नया बेसिनेट। एंड मैडम को इसकी क्वालिटी इतनी पसंद आ नहीं रही, बट वही है भाई, हैं तो इतने पैसे में इतना ही मिलेगा ना। वही पंगा है। वैसे हम आप लोग सोच रहे हो कि भाई सॉलिड वाला क्रिब क्यों नहीं ले लेते हो आप लोग, तो वो भी हमारा प्लान था, बट अपने रूम के अलावा तो देखिए ना भाई बिल्कुल भी जगह नहीं है उस रूम में। मतलब ये बेसिनेट रखने की जगह नहीं है, तो सॉलिड वाली क्रिब अगर ले ली वो तो पूरा रूम ही फिर ब्लॉक कर देगी। तो इसीलिए हमने भाई यही वाला बेसिनेट ले लिया है। एंड वैसे भी ये वाला जो बेसिनेट है ना, ये 1 साल तक काम चल जाएगा इससे। मतलब 1 साल के बाद तो यूज भी नहीं कर सकते शायद इसको। मतलब 33 LBS का कुछ तो लिमिट होती है। कैसा लग रहा है मम्मी? वो वाला बड़ा है। ये वाला ना, हाँ। ये वाला ज्यादा सही लग रहा था ना। बड़ा तो मुझे पता नहीं, साइज तो सेम। ये वाला सॉलिड लग रहा था। हाँ ये वाला ज्यादा सही था, ये वाला तो ये कपड़ा सेम ही तो वपड़ा- कपड़ा है, मतलब इसका थोड़ा सा ज्यादा सॉलिड कपड़ा था मुझे। नहीं इसमें क्या परेशानी, सेम ही तो कपड़ा हाँ है। मतलब ज्यादा परेशानी तो नहीं है। बल्कि ये वाला सही था। इसमें ये देखो, ये प्रोटेक्शन वाली बार लगी हुई है, ये देख रहे हो, इसमें लगी नहीं है ये। हाँ, इसमें कुछ और नहीं है। ये ऐसे ऐसे हिल भी रहा है ये। हाँ वो ये झूला है एक्चुअली, इसको ऐसे करके ना थोड़ा झुला सकते हो, बट ये विदाउट इसके ही हिल रहा है। वही है ना, काम चला हुआ है मम्मी। और ये भाई पापा जी भी आ चुके हैं घूम के। पापा जी कहाँ घूमे आज आप? पहले मैं बुक शॉप में गया, उससे मैंने पूछा, मैंने कहा हिंदी बुक्स हैं। हाँ। तो उसने समझ लिया कि इनको फॉरेन बुक्स चाहिए, क्योंकि यहाँ फॉरेन भी होगा उसके लिए। हाँ। तो वो मुझे फॉरेन बुक्स के स्टॉल पे ले गया, कहते यहाँ छांट लो जी। तो वहाँ कुवैत की, रशियन, जर्मनी, फ्रांसिस, तो कहाँ बुक की हिंदी बुक कोई नहीं मिली। फिर एक हिंदी बुक मिली, उसमें वो ट्रांसलेशन, वो डिक्शनरी थी हिंदी की। अच्छा, मतलब हिंदी के शब्द को अंग्रेजी में कैसे ट्रांसलेट करना है, पाखंडी को क्या कहते हैं अंग्रेजी में ही। क्या कहते हैं बताओ? पता नहीं क्या क्या पंडाल क्या क्या लिखा था। वो पढ़ रहे हैं। क्या पापा जी आज लाइब्रेरी घूम के आए हैं, क्या हुआ? मंत्र सुनाओ, उसकी मम्मी देखेगी कैसे मंत्र सुन रहा है। अच्छा मंत्र। अब पापा जी आके लेके बैठ गए अंशु को, और इधर देखो मंत्र सुनाए जा रहे हैं भाई। नियम भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। देख लो, ओम। सारी पापा गीता इसको याद करवा के जाएंगे। हाँ जी। और क्या। फिलहाल दोस्तों अब मुझे लग रहा था कि ये जो बैलून्स, फॉइल बैलून्स मैंने फुला के रखे हुए हैं ना, इनको भी डिफ्लेट करके रख दिया जाए, बट अनफॉर्चुनेटली डिफ्लेट वाली मशीन हमारे पास है नहीं, तो अब इनको ना फोड़ना ही पड़ेगा। तो डिफ्लेट वाली मशीन नहीं है ना, तो ये ऐसे डिफ्लेट नहीं होंगे, मतलब हवा इनमें ऐसे नहीं निकलेगी। मशीन चाहिए हवा निकालने के लिए, तो अब इनको फोड़ना पड़ेगा। मगर मम्मी इनके अंदर ना हीलियम गैस भरी हुई है, तो हीलियम गैस का क्या है ना, जब आप उसको इनहेल करते हो ना मुंह से, तो आपकी आवाज चेंज हो जाती है। तो वो आपको दिखाता हूँ मैं। फिर आपसे भी करवाऊंगा। कैंची से भाई काट दिया गया इसको। तो अब मम्मी देखो आपको दिखाता हूँ। मुझे बलि का बकरा बना। हेलो हेलो, मैं बोल रहा हूँ। तेरी घर में तालियां करेगी, तालियां। क्या? कर इसको। हेलो हाँ हेलो, थोड़ा सा ही रहा। थोड़ा सा तूने ज्यादा नहीं लिया ना। अब पापा की बारी, अब पापा की बारी, अब पापा की। और लेके आएंगे। और लो ना, आप ले नहीं रहे हो।
ए मम्मी देखो पापा चीटिंग कर रहे हैं। अंदर करो। ये चीटिंग कर रहे हैं, चीटिंग नहीं, चीटिंग कर रहे हैं। हाँ। बोलो। कर नहीं रहे आप बोलो। नहीं, आई कर रहा है, लिया ही। हाँ अच्छा। बड़ी मजे आ रही है करने में है। हेलो, मुझे बहुत मजे आ रहे हैं। मम्मी करोगी? ना मैं नहीं करूंगी। मम्मी नहीं, कैसे करना? ये करो, अब ऐसे करो, करो और पूरा नीचे ले जाओ। हाँ अब करो, अब बोलो बोलो क्या? थोड़ा बहुत हुआ। पापा ने नहीं करा बस। लो जी, इसके अंदर की भी गैस खत्म हो गई है। अब बस ये 3 बैलून और बचे हैं, इनका भी क्या करें? इनको रहने देगा? रहने दे। क्या दिक्कत हो रही है? तुमने मुझे shopping दिक्कत कर दी है। मुझे दिक्कत आ रही है बस इनको देख के। हाँ, नानी दिक्कत थोड़े रहने ऐसे ही। हाँ हाँ जी, कुछ हुआ मम्मी? नहीं फूली नहीं है, वो लाएंगे ना बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर, बेकिंग पाउडर तब फूलेंगी। तो फूल तो भाई मम्मी कुछ तो एक्सपेरिमेंट कर रही हैं, मतलब नान खटाई बनाने की कोशिश कर रही हैं, बट हमारे पास बेकिंग पाउडर था नहीं, मतलब जो था ना वो एक्सपायर्ड वाला था। तो मम्मी फिर भी एक्सपेरिमेंट करने लगी कि देखूँ तो बस सही कि बन भी रहा है या नहीं बन रहा है, बट नहीं बन रहा है तो बेकिंग पाउडर हमें लाना पड़ेगा। फिलहाल 8:30 हो चुके हैं, तो डिनर का टाइम हो चुका है। बट डिनर में क्या है कि मम्मी पापा रात को कुछ खाते हैं नहीं, तो मुझे और तान्या को ही खाना था। एंड तान्या के लिए भाई बना था ये दलिया, और सुबह जो बनी हुई थी सोयाबीन की सब्जी वो रखी, तो एवोकाडो रखे हुए थे और एक ही बचा था, तो मैंने सोचा कि चलो एवोकाडो टोस्ट ही खा लिया जाए। तो यहाँ पे प्याज और टमाटर काट लिए गए हैं भाई, तो भी बनाया जाएगा गुआकामोल और खाया जाएगा एवोकाडो टोस्ट। तुम भी खाओगे? नानी के लिए बना दिए। क्या दलिया तो खाया तूने दलिया खा ही लिया, भूख है तो बताओ मैं बना देता हूँ। के साथ खाया जाएगा भाई ये सूप, जो कि हम लेके आ ही जाते हैं QFC से, पनेरा ब्रेड का ब्रोकली एंड शडार सूप। और साथ ही साथ यहाँ पे भाई साहब हमारे अंशु की बोटल्स स्टरलाइज हो रही हैं। ये सूप भी पियोगे? हाँ और क्या, देख लो हैवी ना हो जाए। नहीं है तो पूरा थोड़ी ना पीऊंगा। नहीं पूरा नहीं, ऑब्वियसली थोड़ा थोड़ा है। हाँ थोड़ा ही पीऊंगा। अच्छा एक ही एवोकाडो है? हाँ, एक इसीलिए। ही ब्रेड आएगी। एक ही ब्रेड नहीं आएगी, हो जाएंगी 3-4 ब्रेड। ये बड़े वाला एवोकाडो है, इसमें 3-4 ब्रेड हो जाएंगी। लो जी दोस्तों, हो गया ना पोपट। तो भाई ये तो ऑलमोस्ट खराब ही निकला है। एक्चुअली काफ़ी टाइम भी हो गया था उसको रखे इसलिए ना हमने इसको पानी में रखा हुआ था, बट आई गेस पानी भी इसको बचा नहीं पाया। ठीक है, थोड़ा सा देखते हैं कितना निकलता है। हाँ देख लो, मेरे को लग रहा है 1 या 2 ब्रेड ही बन पाएंगी। मैंने बेकार में इतनी सारी प्याज और टमाटर काटा। नहीं बन जाएगी। बन जाएगा क्या? हाँ काम में निकाल दो। निकाल दो इसको भी। ये तुम्हें तो ज्यादा ही गिलगिला सा लग रहा है। छी। लो जी दोस्तों, ये रेडी हो चुके हैं भाई हमारे एवोकाडो टोस्ट, और साथ ही साथ सूप भी गर्म कर लिया गया है। तो ये ताने का हो गया, ये मेरा हो गया, और ये पापा के लिए एक सूप निकाल लिया। एंड मम्मी इसमें से ही टेस्ट कर लेंगी, तो अगर मम्मी को पसंद आया तो ही मम्मी के लिए फिर निकाला जाएगा। चलो जी मैडम। थैंक यू। 2 हो गई? हाँ 4 ब्रेड बन गई थी। ठीक है क्या? वाह अच्छा सूप और एवोकाडो, वाह। देखा, एकदम हेल्दी खाना। तुम बनाना सीखे ना बनाना, देखा बड़ा मेरे साथ रहेगी, ऐसे मजे करेगी। चलो जी, लो जी पापा, सूप पी के देखा, बताओ कैसा है। ये लगा कैसे हो गया? कैसा है? अच्छा है? मम्मी को टेस्ट कराओ, फिर मम्मी के लिए लाऊंगा अगर मम्मी को अच्छा लगेगा तो। नहीं अच्छा है। चलो जी कोई बात नहीं फिर। ये ले, ये इसे दिया।